आपने कभी आर्मी वालों को देखा है? यस सर। दे डोंट टॉक नॉनसेंस, दे नेवर टॉक नॉनसेंस। उनसे मिलो, आप कभी फालतू बात नहीं करेंगे, जितना पूछोगे उतना लिमिटेड आंसर देंगे, अपना टाइम देखेंगे, हाँ सर ठीक है चलो बाय और चलिए। क्योंकि उनको अपने टाइम की बड़ी कदर होती है, उनको अपने डिसिप्लिन की बड़ी कदर होती है। और आर्मी वाले ऐसा नहीं कि सिर्फ जॉब में ऐसा रहते हैं। अगर आपके कोई रिलेटिव में कोई आर्मी वाला हो तो देखो, फिर जब वो खाना खाने बैठते हैं टेबल पे तो ऐसे एकदम प्लेट रख के खाया, साफ, चल दिए। सुबह 10 से 10:15 में हम ब्रेकफास्ट करेंगे, डन। 10:15 पे हम